पॅरिस ऑलिम्पिक स्पर्धेत भारताची नेमबाज मनु भाकरनं मिळवलेल्या यशासाठी सर्वच स्तरातून मनूवर अभिनंदनाचा वर्षाव केला जात आहे राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू यांनी मनु भाकरचं अभिनंदन करत मनूसह यश इतर खेळाडूंसाठी विशेषत महिला खेळाडूंसाठी प्रेरणा देणारं आहे असं म्हटलं आहे पंतप्रधान नरेंद्र मोदी यांनीही मनुष्य अभिनंदन केलं असून नेमबाजीत पदक पटकावणारी पहिली महिला नेमबाज ठरल्यामुळे हा विजय आणखी विशेष ठरला आहे अशी भावना त्यांनी व्यक्त केली आहे पंतप्रधानांनी फोनवरूनही तिला थेट शुभेच्छा दिल्या आहेत बहुत बहुत शुक्रिया सर आप कैसे था था था। जी अच्छा कर रहे हैं हमारे खिलाड़ी यहाँ अभी। आप स्वयं को वैसे पॉइंट वन से आप सिल्वर आपका रह गया जी लेकिन उसके बावजूद भी आपने देश का नाम रोशन किया आप। आपको दो प्रकार की क्रेडिट मिल रही है <laughs> तो आप कहा से पदक लाई लेकिन भारत की पहली महिला है जिस मेडल लेके आई हो जी सर हाँ जी शुक्रिया सर मेरी तरफ से बहुत है। में। दे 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 कर दिया। जी दरम्यान पदक पटका मनु भाकर आनंद व्यक्त किया सुवर्ण पदक जिंकने अपना स्वप्न असल भावना मनु ने व्यक्त की मेरा काफी सालों से मेरा सपना रहा है कि मैं ओलंपिक में जाऊं और इंडिया के लिए एक मेडल जरूर लेकर आऊं हालांकि वो सपना गोल्ड का रहा है तो so, uh, वो सपना अभी भी बरकरार है बट मैं बहुत ग्रेटफुल हूँ कि इतना मुझे आभार है कि uh, मैं ये मेडल जीत सकी हम सब के लिए और ये अब घर आ रहा है